ज्योतिष की एक अन्य शाखा है अंक ज्योतिष। अंक ज्योतिष के अनुसार नाम के अक्षर का भी कारक होता है। ए से जेड तक के सभी अल्फ़ाबेट्स के लिए अलग अलग अंक बताए गए हैं। हर एक अंक का अलग महत्व है, अलग ग्रह स्वामी है। हमारे नाम का पहला अक्षर जिस अंक से संबोधित होता है, हमारा स्वभाव और भविष्य उसी के अनुसार रहता है। जिन लोगों के नाम का पहला इंग्लिश अक्षर यू है, वे लोग सदैव नए आइडियाज़ पर काम करने के लिए तैयार रहते हैं। ये लोग अपने ग्रुप में नए विचारों के लिए खास पहचान रखते हैं। यू अक्षर वाले लोग किसी भी मौके को हाथ से जाने नहीं देते। जैसे ही कोई सही मौका इन्हें नज़र आता है, उसे फौरन प्राप्त कर लेते हैं। ये लोग सदैव सच के साथ रहते हैं और सच पसंद करने वाले लोग इन्हें विशेष प्रिय होते हैं। ये लोग अपने कार्यों और विचारों के बल पर उज्जवल भविष्य का निर्माण करते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।